अस्सलामुअलैकुम गाइस। जिस मोबाइल की बैटरी बिल्कुल ठंडी हो जाती है, लो हो जाती है, डेड हो जाती है बैटरी, उसको हम आज पावर शॉट से बैटरी को चार्ज करेंगे, पावर देंगे बैटरी को। और वीडियो कैसे चार्ज करेंगे आइए दिखाते हैं आपको इस वीडियो में। ये बैटरी, ये पावर शॉट लग गई है, देखें आप पॉइंट चल रहे हैं। इसको हम डेटा केबल लगाएंगे, चार्ज करेंगे बैटरी को लग गई है, पॉइंट आ गए हैं। अभी इसमें पावर आ जाएगी, बैटरी चार्ज हो रही है बिल्कुल। और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो और शेयर करो। मिलते हैं अगली वीडियो में।